डालकर कटाना डेविल का दिल डाल दिया था, पर इसके बावजूद मैं सो नहीं पा रहा था जब मैंने एक रात गलती से ज़ॉम्बीज़ को मार दिया था। लगता है तुम अकेले हो जिसका दिल अब इंसान का नहीं रहा। अगर तुम्हें इस बात का जरा सा भी पछतावा है तो फिर हमें तुम्हारी जान लेने दो डेंजी। पागल है क्या?